गरीब किसानों को समन भेजा और समन में क्या लिखा था क्या अपराध किया था इन्होंने समन में लिखा था कि ईडी का प्रयोग राजनीतिक कारणों से किया जा रहा है हो सकता है कि कुछ लोग हमारी बात मानते हो उनको समझ में आता हो कि ये राजनीतिक साजिश है हो सकता है कि कुछ लोगों को लगता हो कि इन पर आरोप लगे हैं इसलिए ये बहाने बना रहे हैं लेकिन आज आधिकारिक तौर पर भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार ने देश के सामने ये प्रमाण रख दिया है कि ईडी यानी इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक षड्यंत्र रचने का एक साधन है ईडी ने दो बुजुर्ग किसानों पर जिनकी फोटो आप यहां पे देख सकते हैं जिनका नाम है कन्हैयन जो बहत्तर साल के हैं और कृष्णन जो छियासठ साल के हैं जिनके बैंक में कुल मिलाकर साढ़े चार सौ रुपए हैं उन पर ईडी ने प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में केस फाइल किया ईडी ने इन दो गरीब किसानों को समन भेजा और समन में क्या लिखा था क्या अपराध किया था इन्होंने समन में लिखा था कि आपका एक 2017 का केस है जिसके लिए हम आपको समन कर रहे हैं और वो केस था कि इन्होंने अपने खेत के आसपास बिजली की तार लगाई और उस बिजली की तार की वजह से दो भैंसों की मौत हो गई इस कारण से इन दो किसानों को ईडी ने समन किया है आज ये औकात रह गई है केंद्र सरकार की एजेंसी इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की इनको समन करने का इन पर केस करने का असली कारण क्या है असली कारण ईडी के, के केस का पूरे देश भर में सिर्फ एक है अगर भारतीय जनता पार्टी की आपसे दुश्मनी है भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता की आपसे दुश्मनी है तो आप पर ईडी का केस किया जाएगा इन दो गरीब किसानों की अपने एक इलाके की भारतीय जनता पार्टी के नेता जी गुणशेखर से कई सालों से झगड़ा चल रहा था इन्होंने जब उस नेता पर केस किया जी गुणशेखर जेल गया और उसका बदला लेने के लिए इन साढ़े चार सौ रुपए की मात्र संपत्ति रखने वाले किसानों पर प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट का ईडी ने केस कर दिया और उनको तमिलनाडु से दिल्ली समन कर दिया तो यह बिल्कुल साफ है कि ईडी आज इन्वेस्टिगेशन एजेंसी नहीं है सेंट्रल गवर्नमेंट की इन्वेस्टिगेशन एजेंसी नहीं है ईडी आज सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी का एक राजनीतिक हथियार है जिसे वो किसी पर भी इस्तेमाल कर सकती है और ये भी साफ है कि ईडी का प्रयोग हो रहा है अपने दुश्मनों को हमला करने के लिए पार्टियों को तोड़ने के लिए अगर कोई विपक्ष का नेता ईडी का केस होने के बाद भारतीय जनता पार्टी में आ जाता है तो फिर ईडी कहती है कि जी हमारे पास तो कोई सबूत ही नहीं था हमें तो केस बंद करना पड़ रहा है हमारी तो फाइल खो गई इसलिए हमें केस विड्रॉ करना पड़ रहा है ये पूरे देश ने देखा कि छगन भुजबल जिन पर महाराष्ट्र सदन स्कैम में 870 करोड़ के घोटाले का आरोप था जिन पर ईडी का केस चल रहा था जैसे ही छगन भुजबल भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए अगली ही कोर्ट की हियरिंग में ईडी ने मुंबई हाईकोर्ट के सामने कहा कि जी हमारी तो केस की फाइल खो गई है इसलिए हम केस बंद करना चाह रहे हैं तो ईडी का मकसद सिर्फ और सिर्फ एक है भारतीय जनता पार्टी का जो विरोध करेगा उस पर ईडी में केस होगा उस पर प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में केस होगा दूसरी जो एक महत्वपूर्ण बात है समझने वाली कि अपने दुश्मनों पर भारतीय जनता पार्टी से ईडी से क्यों केस कराती है सिर्फ प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में क्यों केस करवाती है देश में इतने कानून है शन ऑफ करप्शन एक्ट है पूरा आपका सीआरपीसी है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड लेकिन भारतीय जनता पार्टी के दुश्मनों के खिलाफ या भारतीय जनता पार्टी के जो विपक्षी नेता हैं उनके खिलाफ से प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्डरिंग एक्ट में क्यों केस होता है इसलिए होता है क्योंकि इस देश में सिर्फ एक कानून है प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट जिस कानून में बेल मिलना लगभग असंभव है क्यों असंभव है क्योंकि प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट तब बना था जब भारत ने इंटरनेशनल कन्वेंशन अगेंस्ट काउंटर टेररिज्म और नारकोटिक्स को साइन किया था मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में बेल इसलिए नहीं मिलती है कि ऐसा ना हो कि मनी लॉन्ड्रिंग करके कहीं किसी आतंकवादियों को पैसा चला जाए कहीं कोई आतंकवादियों का दुक्की द्वारा हमला हो जाए कहीं कोई ड्रग्स ट्रेडिंग ना हो जाए इसलिए इतना सख्त कानून बना था टेररिज्म को रोकने के लिए और ड्रग ट्रेड को रोकने के लिए

किसी को भी प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में बेल मिलना लगभग असंभव है तो आज भारतीय जनता पार्टी चाहे भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के खिलाफ लड़ रहे किसानों को चाहे भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ लड़ रहे विपक्ष के नेताओं को चाहे मुख्यमंत्रियों को ईडी के द्वारा समन्स भिजवा रही है क्योंकि वो अपने विरोधियों को चुप करवाना चाहती है उनका मुंह बंद करवाना चाहती है लेकिन आज जब दो <laughs> बुजुर्ग किसानों को दो भैंसों की मौत के लिए अगर ईडी बुला लेती है तो ईडी का पर्दाफाश पूरे देश के सामने हो जाता है। यू uh, you uh, uh, इनका नाम है कन्यन एज सेवेंटी टू और कृष्णन एज सिक्सटी सिक्स ये तमिलनाडु के सालम डिस्ट्रिक्ट से है तो शड़ी, तो ऐसा हो रहा है। अभी तो अरविंद केजरीवाल को समन किया है हेमंत सोरेन को समन कर रहे हैं समन कर रहे हैं तेजस्वी यादव को समन कर रहे हैं अब भूपेश बघेल का नंबर आ गया है जिस स्पीड पर भारतीय जनता पार्टी चल रही है जब तक लोकसभा का चुनाव आएगा वो विपक्ष के सारे नेताओं को जेल में डाल देगी क्योंकि इससे अच्छा चुनाव जीतने का क्या तरीका हो सकता है इससे इससे आसान चुनाव जीतने का क्या तरीका हो सकता है कि आप अपने सारे विपक्ष को जेल में डाल दीजिए जेल में ना वो प्रचार कर पाएंगे ना वो ठीक से चुनाव कर, लड़ पाएंगे और हिंसा हो रही थी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को बहुत सारे सवालों का जवाब देना पड़ेगा उनको मणिपुर की हिंसा पर सब जवाब देना पड़ेगा उनको देश में बढ़ते हुए क्राइम पर जवाब देना पड़ेगा उनको पूरे देश में महिलाओं की असुरक्षा पे जवाब देना पड़ेगा बढ़ती हुई महंगाई पर जवाब देना पड़ेगा बढ़ती हुई बेरोजगारी पे जवाब देना पड़ेगा लेकिन क्योंकि वो ये जवाब नहीं देना चाहते हैं इसीलिए विपक्ष के नेताओं पर जी तोड़ हमला कर रहे हैं कि कोई सवाल पूछने वाला और कोई देश को सच्चाई बताने वाला चुनाव प्रचार में ना रह जाए